तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ज़बरदस्त सी रेमेडी, जिसे शेयर करेंगे आज के हमारे स्पेशल शेफ यूसुफ खान। ओके, हेलो गाइड्स, आज की रेसिपी है वो मैं देसी काढ़ा बना रहा हूँ। आज नाइट वॉल्ट में मेरे छोटे साले के घर पे था, देखा सबके गले बैठे हुए हैं, तो मैंने सोचा अच्छा सा काढ़ा क्यों ना बनाया जाए। तो आज की रेसिपी आप नोटिस कीजिए। सबसे पहले हमें देखो इंग्रेडिएंट्स सब तैयार कर लेने हैं। सबसे पहले हम डालेंगे अदरक। सबसे पहले अदरक डालनी है और उसको हल्का सा उबलने देना है। बाद में हम डालेंगे हेलो गाइड्स तुलसी, जो बहुत ही अच्छी अपने आप में एमेगो प्रॉपर्टी है। फिर लेना है तुलसी, अगर अजवाइन के पत्ते मिल जाते हैं तो सबसे बढ़िया है, वो भी हमें कट करके डालना है। ठीक है, छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा जो बढ़िया फ्लेवर देता है और उसके सेहत के फायदे भी बहुत हैं। और गाइड्स काली मिर्ची, लौंग, ये भी डालना है। हल्का सा उसको उबलने देना है। ये काढ़ा सर्दी खांसी में बहुत तकसीर है, यानी कि अपने बुजुर्गों वक्त से ये चला रहा है, मगर आजकल लोग बना नहीं रहे। देखिए सर, आप देखिएगा इसका जो फ्लेवर आएगा, इसकी जो खुशबू आएगी, वही अपने आप में बहुत इसकी अहमियत बयान कर दी है। हल्का सा उसको उबलने देना है। में लेमन विटामिन सी का यूज। ये बन रहा है देसी काढ़ा, जो हमारे बाप दादा वक्त से आ रहा है, मगर जिसको हम भूले जा रहे हैं। हम थोड़ी सी सर्दी में थोड़ा सा जुकाम हुआ तुरंत गोली खा लेते हैं, जो बहुत नुकसान भी करती है, उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। मगर ये देसी काढ़ा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं और बहुत अच्छी फ़ायदेमंद होती है। इससे अच्छे से पकेगा, अपने आप में सब अपनी अपनी प्रॉपर्टी छोड़ेंगे, अंदर से कलर पूरा चेंज हो जाएगा। लास्ट में हमें अपने हिसाब से गुड़ डालना है, जिससे गुड़ को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता, इसके लिए लास्ट में हमें गुड़ डालना। आजकल सर्दी की सीज़न में सबके गले बैठे हुए हैं। ये अपना देसी कप सिरप बन के तैयार हो रहा है, ऐसा ही समझिए आप। कम समय में ये सब तैयार हो जाता है। बस पहले आप सब चीज़ों को इकट्ठा कर लें, फिर पानी और ये सब चीज़ें मिला के जो चीज़ बनेगी वो बेहतरीन बनेगी। एकदम बढ़िया फ्लेवर्स। देखिए अपना काढ़ा सर्व करने के लिए तैयार है गाइड्स। बहुत बेहतरीन खुशबू के साथ बेहतरीन लाजवाब रेसिपी। इसका अपने आप में ही बहुत बड़ा हेलो गाइड्स। अब ये काढ़ा पी के आप हेल्थी रह सकते हैं। आपको कैसा लगा मेरा रेसिपी? आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो बरसात के इस मौसम में अपने आप को वायरल इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम से बचाना हो तो इस काढ़े को दिन में 2 दफ़ा पिए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।